नमस्ते। प्राची डिवाइन योग में आज आप सबका फिर से एक बार दिल से स्वागत है। तो आज हम ऐसी समस्या के बारे में देखने जा रहे हैं जो कि लगभग हर एक घर में दिखाई देती है। उसका असर आपके स्वास्थ्य के ऊपर तो पड़ता ही है, आपके साथ ही साथ आपके जो फैमिली मेंबर है उनके ऊपर भी होता है, तो जिसका नाम है खराटे यानी स्नोरिंग। तो आइए आज हम जानेंगे ये जो खराटे क्यों होते हैं और इसके ऊपर क्या उपाय है। वो लगभग उन लोगों को होता है जिनको सांस लेने की तकलीफ होती है या फिर उनकी जो सांस नलिका जो होती है वो सिकुड़ जाती है और उस वजह से उनके बॉडी में ऑक्सीजन लेवल कम हो जाता है। ओके। और कई बार ये भी एक उसका एक कारण कह सकते हैं। और दूसरा कारण ये भी होता है कि जो हमारा थ्रोट है, थ्रोट में जो छोटा सा जीभ होता है, जो टंग होता है छोटा सा, वो उसका जो स्ट्रेंथन है वो कम हो जाता है। वो भी एक वजह होती है खराटे की। तो आज हम जानेंगे इसके लिए कौन से आसनास है जिस वजह से आपकी खराटे की भी है वो पूरी तरह से नील हो जाए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो जरूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरह के नई वीडियो मैं आपके लिए लेकर आती रहती हूँ और बेल आइकन को दबाइए क्योंकि आपको मेरे नए वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो दोस्तों, मेरे वीडियो को इसी तरह से आप लाइक जरूर करते रहना क्योंकि आपके लाइक की वजह से मुझे मोटिवेशन मिलते रहता है। और हाँ, शेयर जरूर कीजिए क्योंकि आपके एक शेयर की वजह से जिनको भी खराटे की समस्या है उनकी वो समस्या दूर हो सकती है। आइए अब हम आसनास देखते हैं और सबसे पहले हम देखते हैं सिंहासन। तो सिंहासन में हमें वज्रासन में बैठना है। वज्रासन में बैठते हुए दोनों पैर में थोड़ा गैप करना है। दोनों पैरों के बीच अपने दोनों हथेली को इस तरह से रखना है। ओके। और आपको सांस छोड़ते हुए जीभ को आपको बाहर निकालना है। तो एक लंबी सांस लीजिए। देन आपको सांस छोड़ते हुए आपके जीभ को बाहर निकालना है, यानी सांस यानी हवा छोड़ते हुए आपके मुंह से हवा छोड़ते हुए आपको जीभ को बाहर निकालना है। तो देख लीजिए कैसे करना है हमें। फिर से एक बार देख लीजिए। तो दोस्तों, आप जब करोगे तो आपको पता चलेगा कि आपके फेस मसल से पूरी तरह से स्ट्रेच हो जाती है। तो इसको कहा जाता है कि फेस योगा भी कहा जाता है। तो इस वजह से आपके फेस पर ब्लड सर्कुलेशन भी होता है। और जैसे मैंने कहा कि आपकी छोटी टंग, जैसे कि आपके थ्रोट है, छोटा सा टंग होता है, उसमें स्ट्रेंथन कम हो जाती है, तो उसमें स्ट्रेंथन भी आ जाता है जिस वजह से आपका खराटे की जो समस्या वो धीरे धीरे रिड्यूस हो जाती है। तो इसके आपको रिपीटेशन करने हैं। आपको इसे कम से कम 10 से 15 बार करना है। शुरुआत में आप 10 बार कीजिए और आराम से कीजिए और उसके बाद 15 बार आपको करना है। तो धीरे धीरे इसके रिपीटेशन आपको बढ़ाते जाना है। तो अभी हम आइए नेक्स्ट आसनास देखते हैं। तो इसे मत्स्य आसन का वेरिएशन भी कहा जाता है। तो देख लीजिए हमें कैसे करना है। आपको ब्लॉक रखना है इस तरह से शोल्डर प्लेट के नीचे आ जाए, थोड़ा ध्यान देना है आपको। अगर आपके पास ब्लॉक नहीं है तो इसकी जगह पे आप चाहो तो तकिया या पिलो जो होता है, जो राउंड वाला पिलो होता है, आप उसको ले सकते हो और इस तरह से आप रख सकते हो। तो देखिए, आपको शोल्डर प्लेट के नीचे रखना है, थोड़ा सा आपके बॉडी को आपको एडजस्ट करना है, दोनों पैर को सीधा रखना है और धीरे से आपके दोनों हाथों के सहारे आपको इस तरह से लेट जाना है। अब लेटने के बाद आपको थोड़ा सा एडजस्टमेंट करना है। हो सके आपके क्राउन को फ्लोर पे टच करने की कोशिश कीजिए। आपके दोनों हथेली को इस तरह से रखना है। ओके। और इस तरह से हमारी पोजीशन होगी। अदरवाइज आपको बटरफ्लाई के पोज में भी आप सो सकते हो, इस तरह से भी। तो इस आसनास से आप देख सकते हो कि आपकी लंग्स की कैपेसिटी बढ़ती है, आपकी चेस्ट की कैपेसिटी बढ़ती है, जिस वजह से आपको सांस लेने में अगर तकलीफ है वो भी दूर हो सकती है। और आप देख पाओगे आपका सर नीचे है, यानी ग्रेविटी की तरफ है। तो जो भी आपका जो मतलब छोटा टंग है उसमें एक स्पेस होता है और उसमें स्ट्रेंथन आती है। तो स्ट्रेंथन आने की वजह से भी खराटे की समस्या कम होती है। तो हमें इस तरह से इस पोजीशन में होल्ड करना है। इस पोजीशन को कम से कम 30 सेकेंड तो होल्ड करना है। रिलैक्स में धीरे धीरे सांस लेते रहना है। स्लोली इनहेलेशन, आपको डीपली इनहेलेशन करते रहना है एंड डीपली एक्सहेलेशन। फोकस करना है अपने ब्रेथ के ऊपर। याद रखें,
आपके दिमाग में कोई थॉट नहीं आना चाहिए। और इस आसना से अगर किसी को पीसीओडी की समस्या है वो भी दूर हो सकती है। आपके थाइस में भी फ्लेक्सिबिलिटी आती है, हिप में फ्लेक्सिबिलिटी आती है। और आपको यहाँ पे होल्ड करना है 30 सेकेंड के लिए। धीरे धीरे आप इसके जो होल्डिंग जो समय है इसको धीरे धीरे आप बढ़ा सकते हो। अब थोड़ी देर के बाद आपको धीरे से ऊपर आना है। तो जब भी ऊपर आते हो तो आपको साइड वे से आ जाना है, आराम से, रिलैक्स माइंड से। धीरे से आपको दोनों हाथों का सपोर्ट लेना है और इस तरह से आप साइड वे से रिटर्न आ सकते हो। तो ये हुआ हमारा मत्स्य आसन। अब हम एक प्राणायाम देखने जा रहे हैं जिसका नाम है भ्रामरी। तो भ्रामरी प्राणायाम कैसे करना है देख लीजिए। भ्रामरी प्राणायाम करना है यानी भौरे जैसी आवाज आपको निकालना है, एक हमिंग साउंड होता है वो आपको निकालना होता है। तो देख लीजिए हमें कैसे करना है। एक आपको सांस लेना है अंदर और उस सांस को बाहर निकालना है, ठीक है। यानी ऑक्सीजन आपको इनटेक करना है और कार्बन डाइऑक्साइड को एक्सेल करते रहना है। तो कोशिश करना है जब आप ऑक्सीजन लेते हो तो वो 10 to 15 मिनट तक आपको इनहेलेशन करते रहना, धीरे धीरे इनहेलेशन करते रहना है। और जब आपका एक्सेलेशन होता है तो एक्सेलेशन का जो समय है उसको आपको इंक्रीज करना है। लाइक आप 20 to 30 सेकेंड तक आप कर सकते हो। धीरे धीरे इसकी जो समय है इसका वो धीरे धीरे इंक्रीज होते रहेगा। तो आपको जरूर आराम से करना है कभी भी। और एक बात याद रखना है, जब भी प्राणायाम करते हो आपको स्पाइनल कॉर्ड आपका स्ट्रेट रहे, चेस्ट एक्सपांड करना है, इस तरह से आपको बैठना है और पूरा ध्यान अपने सांसों पे देना है। एक लंबी गहरी सांस लेनी है और एक गहरी सांस छोड़नी है। अब भ्रामरी प्राणायाम में आप इस तरह से कानों पे हाथ दे सकते हो, ओके। और आपको इनहेल करना है। इनहेल करते हुए इनहेल करना है, देन एक्सहेल करते हुए एक हमिंग साउंड आना चाहिए आपका। सो देख लीजिए। एक और बार देख सकते हो। इनहेल, तो देखा दोस्तों, जब आप भ्रामरी प्राणायाम करते हो तो आप महसूस कर पाओगे कि जब आपका एक्सेलेशन हो रहा है तो आपके जो बॉडी के टॉक्सिन्स है वो एक्सेल होते रहते हैं, जिस वजह से आपके चेहरे पे एक ग्लो आता है। फेस मसल में फेस पर जो ब्लड सर्कुलेशन होता है वो अच्छी तरह से होने लगता है। और जैसे मैंने कहा कि टंग जो होता है, छोटा जो जीभ होती है, छोटी जीभ होती है, उसमें स्ट्रेंथन भी आ जाता है और थ्रोट के रिलेटेड कुछ इन्फेक्शन है वो भी दूर हो जाता है। और इनहेलेशन एक्सहेलेशन के लिए जो ब्लॉकेज होता है वो धीरे धीरे रिड्यूस होने लगता है। तो हमारी इनहेलेशन एक्सहेलेशन की कैपेसिटी भी बढ़ती है, लंग्स की कैपेसिटी भी बढ़ती है। तो देखा दोस्तों, बहुत अच्छी तरह से ये आसना से अगर आप इसे कंटिन्यू अगर 1 मंथ भी करोगे तो यकीन मानिए आपकी खराटे की समस्या दूर हो सकती है। लेकिन जरूर आपके जीवन में इसको अपनाना है। थैंक यू सो मच। इसी तरह के नए वीडियो देखने के लिए आप जरूर प्राची डिवाइन योग के साथ जुड़े रहे।